क्योंकि उसने मैसेज में ये मुझसे कहा ईद के दिन, मैंने तोहफे में तुम्हें दिल ये दिया ईद के दिन, चल गया मैं की तरह फिर तो मुझे शिरखुरमा, उसके हाथों से जो एग्जाम दिया ईद के दिन, उसके हाथों से एग्जाम जो ईद के दिन, बहुत वक्त में दिल पे वफा को मैंने पता है शादी बाबा जी पता नहीं है दोस्तों बहुत देर से ये दिल मेरा मिला तो वक्त बड़ी सादगी से गुजरा हो, मुझे पता है वो दरवाजे पे खड़ी होगी, इसीलिए तो मैं उसकी गली से गुजरा हूं। शुक्रिया धड़क रहा था बहुत देर से ये दिल मेरा मिला तो वक्त बड़ी सादगी से गुजरा हो, मुझे पता है वो दरवाजे पे खड़ी होगी, क्या बात है, इसीलिए तो मैं उसकी गली से गुजरा हूं। जब कभी रातों को तन्हाई में घबराता है दिल, दिल को मैं समझाता हूँ और मुझको समझाता है दिल, ये भी दुनिया ये मोहब्बत का अजब दस्तूर है, जुर्म करती है निगाहें और सजा पाता है दिल। अच्छा मुझे बहुत चाहता है लेकिन हाँ फरहान भाई फरहान बेटा मुझसे जो भी तेरा दिल दुखा हुआ तो मैं बिल्कुल तुझसे माफी चाहता हूँ, इसको देखकर ये चांद में से याद आए इस जबरो तकत तकद्दस से जमीन पाक करेंगे, जालिम के तकब्बुर को हम ही पाक करेंगे, तुम जंग के मैदान में तलवार चलाओ हम जंग के मैदान में विश्वास करेंगे। हाँ सर झुकाऊंगा सदाकत मार डालेगी मुझे, तुम जंग के मैदान में बहुत चाहते हैं बच्चे बहुत क्या तुम जंग के मैदान में तलवार चढ़ाओ, क्या बात है हम जंग के मैदान में विश्वास करेंगे, साथ में से याद आए कि सर झुकाऊंगा सदा तक मार डालेगी मुझे, आत्मा अपनी फितरत मार डालेगी मुझे, जंग तूने जीत ली फौरन मेरा सर काट ले वरना तुझसे पहले गैरत मार डालेगी मुझे। अब सिर्फ गजल पढ़ूंगा सिर्फ गजल मतलब देखने वाले दिल में वफा तो मैंने
मोहब्बत में और कंपोज देखना आपके लिए मंगौली के हिसाब से पढ़ दो। दिल बेवफा को मैंने दिल बेवफा को मैंने मोहब्बत शेर नहीं पढ़ूंगा। जो नीम शब में निदामस होने लगती है तहे तहे शऊर इबादत सी होने लगती है, मैं इसलिए भी जरा उससे कम ही मिलता हूं, मैं इसलिए भी जरा उससे कम ही मिलता हूं, बहुत मिले तो मोहब्बत सी होने लगती है। बच्चों को उठाओ भाओ, भाओ। दिल वो आवारा गर्द लड़का है, क्या कहने, दिल वो आवारा गर्द लड़का है जो कभी राह पर नहीं आता। हमारे चाचा से भी तवज्जो। दिल वो आवारा गर्द लड़का है जो कभी राह पर नहीं आता, तेरे चेहरे को जब से देखा है कोई चेहरा नजर नहीं आता। रहे तलब में सरे राह गुजर फेल हुए, रहे तलब में सरे राह गुजर फेल हुए, अजीब बात हुई होशियार फेल हुए, वो जूनियर थी वो जूनियर थी उसे अपने साथ ला दे गए। रहे तलब में सरे राह गुजर फेल हुए, अजीब बात हुई होशियार फेल हुए, वो जूनियर थी उसे अपने साथ लाने को, हम एक क्लास में ही तीन बार फेल हुए। दिल पे वफा को मैंने मोहब्बत में दे दिया, आज इंशाल्लाह अगर वक्त मिला तो और दो तीन गजलें मैं सुनाकर जाऊंगा जो मेरा दिल मचल रहा है जिसे सुनाने के लिए। दिल पे मोहब्बत में दे दिया आईना आईना आईना, अरे आईना पत्थरों की आईना पत्थरों की हिफाजत। Oh, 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 oh
और नसीब वाले होते हैं वो जो गजल सुनते हैं। तितली का शौक है ना गुलाबों का शौक है, मेरी तरह उसे भी किताबों का शौक है। मेरे भाई ये बतौर खास मोबाइल मुगाली पे शूट होता है ये शेर। तितली का शौक है ना गुलाबों का शौक है, मेरी तरह उसे भी किताबों का शौक है। हम आशी की गजल है तो मगरूर क्यों ना हो, आखिर ये शौक भी तो नवाबों का शौक है। सुनने वाले हो तो मूड बन जाता है। दिल भी उसी के पास है, सांसें उसी के पास, दिल भी उसी के पास है, सांसें उसी के पास, देखा उसे तो रह गई आंखें उसी के पास, देखा उसे तो रह गई आंखें उसी के पास है। बुझने से जिस शराब ने इनकार कर दिया, चक्कर लगा रही है हवाएं उसी के पास। अरे आई न पत्थरों की, आई न पत्थरों की हिफाजत बैठे हैं। इंशाल्लाह उनके लिए भी एक दो शेर पढ़ूंगा। ये शेर मैंने कहा है कि दिल का करार आंखों की नींदे सुकून चैन, सब कुछ तो मैंने आपकी, सब कुछ तो मैंने आपकी चाहत में। ललितपुर में 2 तारीख को इंशाल्लाह आप लोग आएंगे तो मेरा मूड बनेगा। आएंगे? हाँ बेटा दोस्ती निभाना। हाँ दोस्ती के रिश्ते को टूटने नहीं देंगे, दोस्ती के रिश्ते को टूटने, दुश्मनों को ये दौलत लूटने नहीं देंगे।
चाहने वालों की तकदीर बड़ी होती है। वक्त मिल जाए तो रिश्तों की किताबें पढ़ना, दोस्ती खून के रिश्तों से बड़ी होती है। आ गया है, जरा सा डिले डिले बढ़ाना बेटा, बहुत अच्छा भाई। जानी बाबू हेलो हेलो दिल का करार आँख की नींद सुकून दिल का करार आँखों की सब कुछ तो मैंने आप सब कुछ तो मैंने आप चाहत दे गजल के सुनने वाले बैठे हैं उनसे, ये मेरे साथ हुआ था, ये मेरे साथ हुआ था दोस्तों। मैं बेकसूर था, मैं बेकसूर हूँ से मालूम था मेरे, मैं बेकसूर हूँ से मालूम था मुझे, मैं बेकसूर हूँ से मालूम था मगर झूठा दुश्मनी मुक्त में हुई बदनाम तो दोस्ती मिलता है। ये मेरा रिवॉर्ड है, मैं ज्यादा शेर नहीं ज्यादा कसने पड़ता हूँ, एक एक रात में भोगन में मैंने 22 22 गजलें पढ़ी, एक
दो बार क्या हर बार निकल आते हैं। आरिफ साहब भी कहते हैं एक दो बार क्या हर बार निकल आते हैं, जो हसद के हैं वो बीमार निकल आते हैं। दुश्मनों के मैं हटाता हूँ मुकुटे जब भी, उसके अंदर से मेरे यार निकल आते हैं। मेरे दोस्तों ने कहा दोबारा सुना दूं, कुछ नहीं है पास मेरे खाली हाथ हूँ। दुनिया में सच्चे दोस्त की पहचान है यही, दोस्तों से तवज्जो। दुनिया में सच्चे दोस्त की पहचान है यही, आप अपने तसव्वुर से सोचें।
बस एक एक तो शेर और पढ़ रहा हूं। तारों का हुस्न हो सकता है कि नाक का भी शेर हो जाए। तारों का हुस्न चांद की पुरनूर खूबियां, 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 सब कुछ मेरे भाई से चांद की पुरनूर खूबियां, सब कुछ खुदा ने आपकी, सब कुछ खुदा ने आपकी। तुम्हारे लिए पढ़ो, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। माँ बाप का हमेशा किया दिल से एहतराम, बहुत अच्छा शेर पढ़ रहा हूँ मुंगाली वालों के लिए, एक तोहफा है मेरी तरफ से। हाँ, कई सालों से हज करने मुसलसल जाते हो लेकिन हुए मकबूल कितने पहले अपने आप को देखो। अगर हर साल करने हैं तुम्हें हज 365, तो मोहब्बत की नजर से सिर्फ अपने बाप को देखो। कई सालों से हज करने मुसलसल जाते हो लेकिन हुए मकबूल कितने पहले अपने आप को देखो। अगर हर साल करने हैं तुम्हें हज 365, तो मोहब्बत की नजर से सिर्फ जवानी की अकड़ में तैश खाकर बात करता हो, बुढ़ापे को सदा नीचा दिखाकर बात करता हो, खुदाया छीन ले उस शख्स की आंखों से बिनाई जो अपने बाप से आंखें मिलाकर बात करता हो। गजल का सबसे बेहतरीन शेर मेरे बुजुर्गों से दोस्तों से दुआओं का तालीम हो। आप मुझे सुन रहे हैं, ये मेरी खुशकिस्मती है कि इतने छोटे मोटे फनकार को आप सुन रहे हैं, ये आपका बड़प्पन है। मैं दुआओं का तालीम हूं। माँ बाप का हमेशा किया दिल से एहतराम, दिल
उसे एहतराम, इसलिए हर हर उसको रब ने इसलिए हर उसको रब ने जन्नत बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कव्वाल पर, ये स्टेज नहीं है, एक मेंबर है, अगर बोलो तो खुद भी अमल करो और ऐसी बात पहुंचाओ लोगों में जो याद है। आखिरी शेर सुनिए, मजा आ जाए। सरकार के नवासे की हिम्मत तो देखी, कैसे कैसे भाई निकल गए लॉकडाउन में और कोविड में, तो तभी शेर हुआ था, शेर पढ़ रहा हूं, शेर सुनना। मरने के बाद भी वही सादिक है कामयाब, मरने के बाद भी वही सादिक है कामयाब, और जिसने भी वक्त सारा इबादत